खाने का रास्ते में हमें गाय मिल चुकी है तो उनको कट मार के हम निकल रहे हैं। और ये भैया हमको कट मार के निकल रहे हैं। और ये है जीसी भी बोलते हैं इसको, जो उसका काम कर रही है। देखो यार, ये कितना सुंदर वातावरण किया हुआ है। देखो बारिश आए ऐसा वातावरण किया हुआ है। और ये बस जा रही है और ये हम जा रहे हैं। तो अभी फ्रेंड हम उस तरफ जाना था, बट इधर से जाएंगे क्योंकि सामने पुलिस होगी तो हमको परेशान करेंगे, इसलिए इधर से जाते हैं। वो इस रास्ते पे हमने जो पहले एक बार व्लॉग बनाया हुआ था, वो लटेरी वाव इस रास्ते पर ही है, वो भी आपको दिखाते हैं इसमें। और ये क्या कर रही है यार? तो गाइस इधर पे हम रुक गए क्योंकि ये देखो पीछे लटेरी वाव दिख रही है आपको। तो हमने एक वीडियो में इसको पूरा दिखाया है, तो वो वीडियो आपने देखा नहीं हो तो उसमें जाके देख लेना, क्योंकि उसमें अभी देखो हम भी इधर खड़े हुए हैं। ये क्या कर रहा है? मुस्कुरा रहे। तो चलो अभी हम जाते हैं उससे आगे। हमारी बाइक अभी स्टार्ट हो गई, अभी जाएंगे। तो ये जो है सारेगामा सर्कल है, उधर से अभी इस तरफ जाने वाले हैं हम। और ये जो सामने दिख रही है वो हमारी कोर्ट कचहरी है, वट्टागढ़ शहर की सबसे बड़ी। और ये जो है वो सरकारी जो हाउस बोलते हैं ना, वो है। तो हमारे भाई थे, सब्सक्राइबर थे, कैसे मुस्कुराते के चले गए। तो ये जो सामने दिख रहा है ना, वो मामलतदार कचहरी है वट्टागढ़ शहर के। जो भी आसपास के गांव के जो भी आते हैं उधर पे सरकारी काज कराने के लिए आते हैं। सो अभी इधर पे हमने अपने बाइक पार्क कर दिया है और इधर सामने सैलून की दुकान है, उधर पे बाल कटिंग कराने वाले। बाल इतने तो बढ़ नहीं गए, बट क्या करें, अभी कटाने तो पड़ेगा, दाढ़ी वाड़ी भी करानी पड़ेगी। चलो। अरे कैसे आके बैठ गए सारे, मुस्कुरा रहे। और ये भैया है इधर पे। सो फ्रेंड लोग, अभी हमने बाल भी कटिंग करा दी है और अभी राधे भाई का चालू है, अभी वो क्या कर रहे हैं। तो इसके बाद अभी जाने वाला है, हम अपनी बाइक को भी नहलाएंगे, आज पूरा सर्विस कराएंगे। तो चलो अभी बने रहो हमारे ब्लॉग में।
तो अभी हमने बाल कटिंग करा दिए, अभी जाने वाले बाजार की तरफ। चलो जाते हैं उस तरफ। बाइक तो उड़ाना अब क्या मिनट का करेंगे ना चला भी चले। तो भाई साहब अभी कॉलेज टूट गई है, सब देख रहे हैं हमें। तो गाइस अभी हमारी बाइक पूरी नहा के तैयार होने वाली है कुछ देर बाद। देखो एक पानी का प्रेशर कर रहे हैं अभी उसके ऊपर। बहुत बढ़िया हो गई है अभी। अभी उस भाई ने दूसरी बाइक भी लगा दिया है और दूसरी बाइक का तो सीट ही नहीं है, किधर चली गई अभी क्या बता। उस तरफ भी देखो आप, इस तरफ भी इस बाइक की भी सीट नहीं है। सो अभी हमने अपनी बाइक को धुला दिया और उसको कंप्लीट करके अभी देखो मैं आ चुका। अभी भूख लगी थी तो नाश्ता करने के लिए, तो हमारे इधर पे विस्की भाई भी आ चुके हैं। तो पहले से ही अंदर बैठे हुए हैं, तो चलो इनके पास जाते हैं। तो ये स्पेशल खाने का पूरा दिन घूमने के बाद अभी हम आ चुके हैं हमारे सारे फ्रेंड के पास। तो अभी शाम के करीबन 6 बज रहे होंगे। तो अभी देखो ये हमारे जिक्स भाई जो फ्री फायर खेल रहे हैं अभी, और ये हमारे दूसरे जिक्स भाई और ये विशाल भाई। हाय हेलो करो। हाय हाय। इसके बाल देख सकते हो आप कैसे। सो अभी उस साइड मेरे सारे फ्रेंड खड़े हैं और इस साइड हम तीनों ही है और ये भी ये साथ। तो गाइस देखो अभी ये वो बंदा हमारा जो है ना वो अभी फ्री फायर खेल रहा है, उसके पास से छीन लिया उसने और अभी वो भी खेल रहा है। देखो खेलना तो नहीं आता बट ये खेल रहा है। इसके बाल कैसे है देखो, बाल की वजह से वो फ्री फायर भी अच्छे से नहीं दिख पाता हो गया। तो फ्रेंड लोग आज के दिन का इतना ही। तो इस वाला ब्लॉग वीडियो आपको पसंद आया तो हमारे ब्लॉग को लाइक करो और चैनल को पहली बार हो तो सब्सक्राइबर भी करना। और आप कुछ बताओ भैया। लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। तो अब मिलते हैं आपको ऐसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय।